लगातार लड़ाई जारी रहेगी। लड़ते लड़ते मरेंगे, मरते मरते लड़ेंगे। जब तक न्याय नहीं मिलता है, जब तक पेपर लीक घोटाला बिहार और देश से बंद नहीं होगा। अकेला पप्पू यादव नीट्स के मुद्दों पर लड़ा, बीपीएससी, यूपीएससी, और पूरे देश की जनता चाहती है कि आने वाले भविष्य के बच्चे की जिंदगी सुरक्षित हो। ये लड़ाई सुप्रीम कोर्ट तक भी ले जाएंगे। जब मीना आंदोलन, जाट आंदोलन, आरक्षण आंदोलन, जब किसान आंदोलन 9 महीना चल सकता है, तो पेपर लीकआउट को रोकने के लिए क्यों नहीं? चलिए, किसका नाम है?